Hello Friends, Welcome to Literary Love चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो का भी मिस ना करें साथ ही अब आप हमें फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते हैं Friends, आज की वीडियो में हम जिस पोयम को डिसकस करेंगे उसे लिखा है एक इंडियन पोएट मामंगदाई ने और हमारी पोयम का नाम है Small Towns and the River ये पोयम बहुत ही simple language में लिखी गई है मगर इसमें एक गहराई है पोएट अपने शेहर के बारे में बताती है और वहाँ किस तरह का महौल है, क्या उनकी problems है इसे भी हमें डिसकस करके बताती है साथ ही इस पोयम में नीचर का भी एक बहुत important role है नदिया, वहाँ की हवाएं, धूल, मिटी सब कुछ पोएट बताती है और end में death को डिसकस करती है कि किस तरह मौत आती है और छोटे शेहर के लोगों के लिए किसी की मौत कितनी बड़ी परेशानी होती है Friends, मामंगदाई एक इंडियन पोएट, नॉविलिस्ट और जर्नलिस्ट है और उनका जन्म हुआ है 23rd February 1957 में उन्हें 2017 में उनकी नॉवल The Black Hill के लिए साहित अकाडमी अवार्ड भी मिला है उनकी famous works में The Sky Queen, Stupid Cupid, Mountain Harvest, The Food of Arunachal Pradesh River poems ये सभी शामिल है तो चलिए Friends अब पोएम पर आते हैं और इसे line by line read कर समझने की कोशिश करते हैं Small towns always remind me of death यानि छोटे शहर मुझे हमेशा मौत की याद दिलाते हैं वहाँ मरना कितना आम बात है इस कारण से My hometown lies calmly amidst the trees और मेरा शहर जहां मेरा जन्म हुआ था वो पेड़ों के बीच शान्ती से बसा हुआ है यानि मेरे शहर के चारों तरफ घने पेड़ है अब ये forest भी हो सकता है या normal पेड़ भी हो सकते है It is always the same in summer or winter यानि चाहे गर्मी का मौसम हो या ठंड का मौसम हो वहां हमेशा एक ही महल रहता है शान्ती का With the dust flying और साथ ही वहां धूल उड़ती रहती है और the wind howling down the gorge फ्रेंट्स gorge का मतलब होता है घाटिया तो poet कहती है कि वहां हवा घाटियों में जोरों से बहती रहती है और एक तरह का जोरदार आवाज करती है यानि इस stanza में poet अपने hometown को बताती है और साथ ही death को discuss करती है कि मौत भी वहां पर कितनी आम बात है Just the other day someone died अभी हाल ही में एक दूसरे दिन कोई मर गया In the dreadful silence we wept और हम सभी चुपचा बैट कर आशू बहाते रहे उसकी मौत पर Looking at the sad wreath of tube roses Friends tube roses रजनी गंधा के फूलों को कहा जाता है तो poet कहती हैं कि हम वहां बैट कर रो रहे थे और देख रहे थे उस उदास रीद को यानि माला को जो tube roses की थी रजनी गंधा के फूलों की जो इनसान मर गया था उसके शरीर पर रजणी गंधा के फूलों की एक माला चड़ाई गई थी Life and death, life and death यानि जीवन और मौत, जीवन और मौत Only the rituals are permanent सिर्फ यही वो रस्म हैं वो rituals हैं जो permanent है जो होकर रहेंगे इनका होना तय है The river has a soul यानि नदी की एक आत्मा है ये नदी कौन सी है जो मेरे शहर के करीब से बहती है In the summer, it cuts through the land like a torrent of grief यानि गर्मी के मौसम में जब ये नदी सूख जाती है तो नीचे की जमीन में दरारे पड़ जाती है Cuts through the land और उसे देखकर ऐसा लगता है मानो ये नदी बहुत दुख में है, तकलीफ में है और अपने साथ उन तकलीफों को ले कर आ रही है Sometimes, sometimes, I think it holds its breath और कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि ये अपनी सांसे रोक लेती है इसलिए ही ये सूख जाती है Seeking a land of fish and stars यानि ये कहां चली जाती है तो ढूढ़ने एक ऐसी जगह को जहां मचलियां और तारे हों यानि ये एक mystical world में चली जाती है ताकि जो कुछ उसने खोया है इस गर्मी के मौसम में उसे वो वापस से पा सके The river has a soul यानि नदी की एक आत्मा है It knows stretching past the town ये जानती है इस शहर में आगे बढ़ते हुए इसे पता है From the first drop of rain to dry earth बारिश की उस पहली बून से जो इस सूखी धर्ती पर पढ़ती है And mist on the mountain tops और पहार की चोटियों पर जो धुन्द है उससे The river knows the immortality of water यानि ये नदी जानती है पानी की immortality को उसकी अमर्ता को कि पानी कभी खत्म नहीं हो सकता भले ही वो पहले सूखी हुई थी मगर बारिश ने इसे हरा भरा कर दिया है इसमें जान डाल दी है यही पानी की अमर्ता है उसकी immortality है जिसे ये नदी अब जान चुकी है A shrine of happy pictures यानी खुशियों से भरे तस्वीरों की एक shrine है एक याद है Marks the days of childhood जो मेरे बचपन के दिनों की याद दिलाती है Small towns grow with anxiety for the future यानी छोटे शेरों में लोग अपने भविश्य को लेकर चिंतित होते हैं कि उनका क्या होगा भले ही मेरा बचपन खुशाली से भरा हुआ था लेकिन जैसे जैसे मैं बड़ी हुई मैंने ये जाना कि छोटे शेरों के लोगों के लिए भविश्य में बहुत सारी परिशानिया होती है The dead are placed pointing west यानी जो लोग मर गए हैं उन्हें पश्चिम दिशा में दफनाया जाता है ऐसा इसलिए है कि when the soul rises यानी जब आत्मा उनकी जो है वो जगेगी उठेगी It will walk into the golden east into the house of the sun तो वो पूरब दिशा की ओड़ जाएगी जहां सूरज की सुरहरी रोश्णी है जहां से उसका उदय होता है यानी वो heaven में जाएगी या एक तरह की myth है एक तरह की belief है कि अगर जो लोग मर गए है उन्हें west side में पस्चिम दिशा में उन्हें दफनाया जाएगा जलाया जाएगा तो उनकी आत्मा उठकर east direction में जाएगी सूरज की दिशा में और इसी रास्ते पर चल कर वो heaven तक पहुँचेगी ये एक छोटे शहर की belief है In the cool bamboo यानि उन ठंडे बास के पौधों के बीच restored in sunlight सूरज की रौशनी में वापस आकर Life matters like this जिंदगी इसी तरह माइने रखती है In small towns by the river यानि छोटे शहरों में जो नदियों के किनारे है We all want to walk with the gods हम सभी भगवान के साथ चलना चाहते हैं और मर कर उनके साथ heaven में रहना चाहते हैं यानि छोटे शहर के लोगों के जीवन में कुछ बहुत बड़ी बाते नहीं होती है वो एक simple सी life जीते हैं और मरना उनके लिए बहुत ही आम बात है बस वो इतना ही चाहते हैं कि जब वो मर जाएं तो भगवान उन्हें अपने घर में सुईकार ले उन्हें heaven में एक जगा मिल जाए फ्रेंट्स यहाँ पर ये poem खत्म होती है इस poem में poet हमें बस यहीं बताती हैं कि छोटे शहर के लोगों के मन में demands नहीं होती हैं वो एक simple life जीना चाहते हैं और साथ ही उन्होंने मौत को भी accept कर लिया है उनकी बस इतनी ख्वाहिश है कि जब वो मरे तो भगवान के घर में उन्हें जगा मिल जाए तो फ्रेंट्स ये थी मामंगदाई की poem Small Towns and the River